साउंड सिस्टम और इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड वीडियो जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे वीपीएल इलेक्ट्रॉनिक चैनल सर्किट को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संदीप। आप देख रहे हैं वीपीएल। इस वीडियो में मैं आपको ये जो एसटीके का 4141 का ये जो बोर्ड, ये आईसी बोर्ड है और ये वाला बोर्ड जो है इसे चला के दिखाऊंगा कि किस तरीके से चलता है और इसकी वायरिंग के बारे में आपको बताऊंगा किस तरीके से इसकी वायरिंग होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले जो इसके अंदर है ये ट्रांसफार्मर का यूज करूंगा जो कि है 20020 का 20020। आप इसके अंदर 5 एम्पियर तक यूज कर सकते हैं। ये आई थिंक 3 एम्पियर का है। उसके बाद जो ये बोर्ड है मेरे पास, एक ही वाला बोर्ड, इसका सिर्फ मैं इसके अंदर आईसी वाईसी कुछ नहीं लग रही है, इसका सिर्फ इतना हिस्सा यूज करूंगा, यानी कि इसका ब्रिज जो है, ब्रिज रेक्टिफायर, जैसे कि 4 डायोड और 2 कंडेंसर आप ये देख सकते हैं। सिर्फ इसका ब्रिज रेक्टिफायर का बोर्ड यूज करूंगा इसके अंदर। और उसके बाद जो है ये 6RC है मेरे पास, एक 6RC से ऑडियो इनपुट के लिए यूज करूंगा मैं, जिससे कि इसके अंदर ऑडियो इनपुट हो जाए। और ये जो बोर्ड है ये ऑडियो के लिए यूज होएगा। उसके बाद एक ये वॉल्यूम कंट्रोल का है, जैसे कि आप ये कनेक्शन देख सकते हैं। तो इसी तरीके से कनेक्शन करना है। वॉल्यूम कंट्रोल का जो कनेक्शन है मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से किया जाता है। जैसे कि आप ये वॉल्यूम देख सकते हैं, तो वॉल्यूम में एक साइड जो है ये आप देख सकते हैं ये होती है ग्राउंड की, और बाकी जो ये 2 साइडें हैं, ये जो सबसे पहली नंबर की जो पिन है वो होती है ग्राउंड के लिए, और बाकी जो 2 साइड की है, बीच वाली जो पिन है वो इधर साइड से जो जाएगी वो ऑडियो जाने के लिए रहती है, मतलब ये आउटपुट रहती है। और जो सबसे इधर लगती है वो होती है इनपुट, सबसे इस वाले साइड पे। ये मैंने आपको पहले ही बता रखा है, क्योंकि जिस हिसाब से आप वॉल्यूम कम करते हैं तो कम करने के पे जो ये आउटपुट है जो ये आईसी में लगेगी फिलहाल, ये वाली पिन, तो ये और ये ग्राउंड, ये वाली पिन और ग्राउंड वाली पिन आपस में शॉर्ट हो जाती है। और जिस टाइम हम वॉल्यूम बढ़ाते हैं उस टाइम ये पॉइंट और ये पॉइंट आपस में शॉर्ट हो जाते हैं, मतलब ये दोनों आपस में शॉर्ट कर देता है जिस टाइम हम बढ़ाते हैं। तो जितना बढ़ाते रहते हैं इधर से शॉर्टिंग हटती रहती है, इधर जाके कनेक्ट होती रहती है। जब फुल कर देता है तो इधर जाकर शॉर्टिंग हो जाती है, जिसकी वजह से वॉल्यूम फुल हो जाता है, इधर ग्राउंड से कनेक्शन हट जाता है, और जब कम करते हैं तो कम हो जाता है। तो ये हो गया वॉल्यूम का कनेक्शन। और जो ये 4 वाली स्पीकर सॉकेट है, ये स्पीकर वायर लगेगी इसके अंदर। मैं आपको स्पीकर पे ही चेक करके दिखाऊंगा अभी इसको कि किस तरीके से इसकी आवाज़ आ रही है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्या जोड़ेंगे इसके अंदर, जो कि है हम 3 वायर लेंगे इस तरीके की। ये जो 3 वायर है इसको जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हम ये जो बोर्ड है इसके अंदर क्या है कि ये आप 3 पॉइंट देख सकते हैं, ये आप इधर से भी देख सकते हैं। ये प्लस इधर साइड का जो ये वाला हिस्सा है ये प्लस का है, और ये नीचे वाला माइनस का, और ये बीच में जो है दोनों प्लस और माइनस के बीच में 0 है। तो आप इस तरीके से भी जोड़ सकते हैं, बीच में 0, जैसे कि मैंने अभी भी बताया, ये बीच का प्रिंट है, बीच में 0, ऊपर वाले पे प्लस और नीचे वाले पे माइनस, जैसे कि यहाँ प्लस है और नीचे माइनस है। तो इसी तरीके से हम इसको पहले यहाँ जोड़ लेंगे। तो जो 0 वाली काली वाली तार है, तो सबसे पहले 0 को ही हम कनेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि हमारे पास 2 तारें एक कलर की हैं। तो 0 वाली जो है वो ग्राउंड पे जुड़ेगी, इसके जो सबसे नीचे ग्राउंड लिखा हुआ है, क्योंकि प्लस भी एक वोल्टेज है और माइनस भी एक वोल्टेज है, और 0 जो है वो ग्राउंड अलग ही है, ये ग्राउंड वाले पे जुड़ जाएगी। उसके बाद फिर एक आ जाते हैं काली वाली जो वायर है वो हम जोड़ देंगे माइनस पे, जो जैसे कि माइनस नीचे साइड लिखा हुआ था हम जोड़ देते हैं माइनस को नीचे वाले पे, और जो प्लस है लाल वाली वो ऊपर लिखा हुआ था तो प्लस वाली को हम ऊपर जोड़ देते हैं, और इन दोनों को कनेक्ट कर देते हैं हम, प्लस और माइनस वाली को। यहाँ आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है V प्लस और V माइनस, वोल्टेज माइनस और वोल्टेज प्लस। तो हम जो माइनस वाली पे है उस पर हमने उधर काला जोड़ा है, तो यहाँ भी ब्लैक वाली तार हम जोड़ देंगे जो कि वोल्टेज माइनस पे जुड़ेगी। और उसके बाद जो वोल्टेज प्लस वाली पे है उस पर हम जोड़ेंगे वोल्टेज प्लस, जिस पे V प्लस लिखा हुआ पॉजिटिव। तो वोल्टेज प्लस वाली और माइनस वाली पे दोनों पे आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने जोड़ा है। इसी तरीके से आपको जोड़ना है। वैसे तो ये लिखा हुआ है, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी, बट फिर भी मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ इसको किस तरीके से कनेक्शन किया जाता है। उसके बाद जो ये ट्रांसफार्मर है हम इसकी तारें जोड़ेंगे, देख सकते हैं या 20-0-20 है, एक साइड 20 आती है, दूसरी साइड भी 20 आती है, प्लस माइनस के हिसाब से। तो ये AC होती है, खैर ये तो जो 0 वाली वायर है हम उसे ठीक ग्राउंड पे ही जोड़ देंगे। तो जो ग्राउंड की तार है जैसे कि यहीं पर ही काली वाली पे ही जोड़ दिया हमने, और जो ब्रिज बना हुआ है, ब्रिज का कनेक्शन ब्रिज के ऊपर ही दे देते हैं, क्योंकि ये जो ब्रिज रेक्टिफायर है ये आपके सेट में किसी भी तरीके से हो सकता है, जरूरी नहीं है कि यहीं लगे तार, है ना। तो मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें इसके अंदर बता देता हूँ कि कंडेंसर जो इसके अंदर मैंने यूज़ करा है
वो है आई थिंक, ये देख सकते हैं कि 25 वोल्ट और 3300 MFD का, 25 वोल्ट 3300 MFD का, यहाँ आप देख सकते हैं 25 वोल्ट और 3300 MFD का ये कंडेंसर मैंने यूज़ करा है। और ये डायोड लगे हुए हैं इसके अंदर बाकी के, इसको चलाने के लिए। डायोड का ब्रिज इसी हिसाब से बना हुआ है, इसलिए मेरे को इसी तरीके से जोड़ना पड़ा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि प्लस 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 एक तरीके से सीधे सीधे जुड़े हुए हैं कंडेंसर, इसलिए मेरे को इस तरीके से जोड़ना पड़ा इसका कनेक्शन इन दोनों के पास पास में ही। तो ये हो गया पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक का वोल्टेज का कनेक्शन। और अब हम इसमें जोड़ेंगे ऑडियो इनपुट का कनेक्शन। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये जो पास वाली तारें इसके पास पास में जो है ये बोर्ड में लगती है, तो हम इसे बोर्ड में लगा देते हैं। जैसे कि ये जो ब्लैक वाली वायर है इधर भी ग्राउंड है, तो हम इधर भी इसको ग्राउंड कर देंगे, तो जो कि है ग्राउंड वाली वायर पे जुड़ जाएगी, जो सबसे नीचे ग्राउंड आ रहा है। उसके बाद फिर ये लेफ्ट राइट है, तो राइट इन यहाँ लिखा हुआ है और इधर लेफ्ट इन लिखा हुआ है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं आर इन करके लिखा हुआ है राइट इन, और इधर लिखा हुआ है लेफ्ट इन। तो इधर हमने लेफ्ट राइट तार जोड़ दी और ये बीच में एक ग्राउंड की तार हो गई इस तरीके से। और जो यहाँ जो लगेगी वो आप किसी भी से देख सकते हैं, मोबाइल से दे सकते हैं, मोबाइल हुआ या आपके पास कोई ऑडियो कार्ड हो, कार्ड का हो, उससे भी दे सकते हैं। तो चलिए हम इसका कनेक्शन कर देते हैं इसके अंदर, इसके ऊपर। तो लेफ्ट राइट वाली ये साइड साइड वाली होती है, और जो पीछे वाली वायर होती है वो आप देख सकते हैं ऊपर भी कनेक्ट है, ऊपर भी कनेक्ट है ये, और नीचे भी कनेक्ट है। ये जो वायर होती है ये सिर्फ नीचे कनेक्ट होती है, और जो ये वाली होती है ऊपर, यानी कि ऊपर वाली वोल्टेज और नीचे वाली ऑडियो। और जो ये होता है ये पीछे का पिन, ये ग्राउंड होती है, दोनों पे ही होती है, मतलब ऊपर नीचे, क्योंकि ये ग्राउंड है। तो हम इसको इसी तरीके से यहाँ पे जोड़ देंगे। तो चलिए ये जुड़ गया है। उसके बाद अब हमें करना क्या होता है कि ये स्पीकर वाली वायर जोड़ेंगे। स्पीकर वाली वायर आप देख सकते हैं कि बीच में क्या है इसके, ये जो है ये मैंने ग्राउंड कर रखा है, ये दोनों एक ही है ग्राउंड, और ये जो साइड वाली है वो स्पीकर पे जुड़ेगी। आपके में ऐसा भी हो सकता है कि ग्राउंड वाली जो है ऐसा होगा लाल फिर ब्लैक फिर रेड फिर ब्लैक, इस तरीके से। तो आपको ब्लैक वाली ग्राउंड कर देनी है। तो जो लाल वाली वायर है उसे मैंने ग्राउंड कर रखा है, हालांकि हरी ग्राउंड होती है, बट लाल वाली तार बड़ी थी तो मैंने इसलिए इसको ग्राउंड कर दिया, तो लाल वाली हो गई। और यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ लिखा हुआ है स्पीकर के बारे में, लेफ्ट स्पीकर और इधर राइट स्पीकर, एल स्पीकर एसपी और आर एसपी। तो वहीं पे हमें जोड़ना है, तो मैं वहीं जोड़ देता हूँ। एक यहाँ जोड़ना है हमें इस वाले पे, और दूसरा जो कि कनेक्शन है वो हम इस वाले पे जोड़ देते हैं इस तरीके से बिल्कुल। तो ये कनेक्शन सारे हो चुके हैं इसके अंदर। अब ये चलने के लिए रेडी है। और आपको वॉल्यूम का कनेक्शन अगर समझ में नहीं आया तो आप दोबारा देख सकते हैं वीडियो। तो हालांकि ये जो है अब इसको हम उसमें लगा देंगे मेन में, सप्लाई में, और जो इसकी ऑडियो है वो हम सुन के देख लेते हैं कि किस तरीके से आ रही है। वैसे तो मैं आपको पहले ही बता दूं कि इसकी जो ऑडियो है इस वाले बोर्ड से थोड़ी सही है, ठीक ठाक है इस वाले बोर्ड की ऑडियो। और यह है ये लंबे समय तक चल जाएगा ये आपका बोर्ड ये वाला। और इसमें एक दिक्कत और नहीं आएगी कि जैसे कि इसके अंदर अगर आईसी फूक जाती है, जैसे कि इसके अंदर है 3055 वो STK 4141 में आईसी खराब हो जाती है तो पूरी आपको आईसी चेंज करनी पड़ जाती है। बट इसके अंदर ऐसा नहीं होता, इसके अंदर आपका कोई एक ही फूकेगा इनमें से, उसे खोल के आप चाहें तो उसे बदल सकते हैं, जिसको कि बदलना बहुत आसान होता है। मैं एक बार आपको इसको खोल के इसका नंबर मैं एक बार इसको आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। वैसे तो ये जो होता है नट इसके ऊपर लगे हुए, ये हेड सिंक लगाने के लिए होते हैं। तो देख सकते हैं कि इसका नंबर है 5200 2S5C, सॉरी 2S5 5200, जिसके कंडेंसर का नंबर है। तो सीबा का ट्रांजिस्टर है ये 5200 करके। तो ये इस तरीके से लगा रहता है, इसके पीछे इसीलिए लगाया जाता है ताकि ये ज़्यादा पीछे को ना जाए, इसके पीछे ये स्पेशल लगाए जाते हैं। और उसके ऊपर से फिर ये हेडसिंक इसकी लग जाती है। तो चलिए फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चलिए अभी मैं आपको इसकी ऑडियो सुना देता हूँ
कि किस तरीके से इसकी आवाज़ आती है।